एक सब्सक्राइबर ने मुझे कमेंट किया कि ब्रो साउंड इफेक्ट कहाँ से डाउनलोड करें लाइक योर वीडियोज। तो उसी बात को ध्यान में रखते हुए आज मैं आप सभी को 40+ साउंड इफेक्ट देने वाला हूँ जो कि कॉपीराइट बिल्कुल फ्री है। तो अगर चैनल पे पहली बार आए हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो सबसे पहले मैं आपको 2-4 सैंपल सुना देता हूँ, उसके बाद मैं आपको बता दूंगा कि उन सभी साउंड इफेक्ट्स को आपको डाउनलोड कैसे करना है। ठीक। तो अब बात करते हैं कि आखिर इन सभी साउंड इफेक्ट्स को आपको डाउनलोड कैसे करना है। तो मैं आप सभी के लिए इन सभी साउंड इफेक्ट को अपने टेलीग्राम चैनल पे अपलोड कर दिया हूं। तो आपको क्या करना है, इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरे टेलीग्राम चैनल की लिंक मिल जाएगी। तो आप इस पे क्लिक करके डायरेक्ट मेरे टेलीग्राम चैनल पे जा सकते हो और इन सभी साउंड इफेक्ट को डाउनलोड यहाँ से कर सकते हो। और हाँ, ये तो हो गई साउंड इफेक्ट्स की बात, लेकिन अगर आप अपने वीडियो से मिलता जुलता बैकग्राउंड म्यूजिक को ही ऐड नहीं करोगे तो भाई इतना करने का कोई फायदा ही नहीं होगा। तो अगर आपको एक यूनिक और सबसे हटके बैकग्राउंड म्यूजिक चाहिए तो आप इस वीडियो को देख सकते हो।